पहले तो मेरी तरफ से सबको अस्सलाम वालेकुम। सर फरहान तुम्बे की आवाज़ सुना रहा हूँ जो बलूचिस्तान में अक्सर पठान बजाते हैं। कैसे? अगर वैसे हो तो क्लैपिंग जरूर करें। अब ये जहाज की आवाज़ सुना रहा हूँ कि जहाज प्रवास कैसे करता है। अब बीन की आवाज सुना रहा हूँ कि इस मेरा बीन कैसे बजाता है, तवज्जो करनी है। अब आपके सामने मोटरसाइकिल की आवाज सुना रहा हूँ कि मोटरसाइकिल के जब प्लग खराब हो तो कैसे आवाज आती है। जब मोटरसाइकिल थोड़ा सा सेट होता है फिर कैसे आवाज आती है। जब मोटरसाइकिल वन वे रोड पे आता है फिर कैसे आवाज आती है। मोटरसाइकिल का प्लग खराब है। थोड़ा सा वोकल खोल दे। जब मोटरसाइकिल थोड़ा सा सेट होता है तो आवाज कैसे आती है। बहुत अच्छा जी, आप रिस्पॉन्ड करें। अब मोटरसाइकिल बिल्कुल सेट हो गई है, वन वे रोड पे आया तो कैसे आवाज। धुआं निकला भाई, धुआं निकल गया, धुआं अब आपके सामने लड़की और लड़की की आवाज में एक छोटा सा एक अंतरा पेश कर रहा हूँ गीत का, तवज्जो करनी। नैनी शरा